सामान पैक हो रहा है इंशाल्लाह। हाँ, मतनी जाने का प्रोग्राम है। अब थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं। पैकिंग हो गई है। अब मेरा बेटा मेरे लिए चाय लेके आया है, तो इंशाल्लाह मतनी के लिए निकल गए हैं। इंशाल्लाह रास्ते में अभी इधर पंप आएगा, इधर तेल डालते हैं डीजल। money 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 सुबह से इतनी ज़्यादा गर्मी थी ना, अल्लाह का निज़ाम है। देखिए कितनी खूबसूरत बारिश शुरू हो गई है, बहुत ही तेज़ है। तो ये है मतनी बाज़ार। ये भाई के पास बैठा हुआ हूँ। ये है हमारे भाई सिराज, ये इनकी दुकान है, छोटी सी दुकान है। बस ये लास्ट आदमी था। तो बस अब घर वापस जाते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।